सच में लुट गए मेरे माटी और बन, छोड़ मेरी मातृभूमि का हुआ मेरा विस्थापन। आज दर दर भटक रहा हूँ रोजी रोटी और मकान के लिए, मेरा झारखंडी होना काफी है मेरी पहचान के लिए। कि जंगल छीना जमीनें छीनी, जंगल छीना जमीनें छीनी, दांव पेच से छीन लिया संसार। कि जंगल छीना जमीनें छीनी, दांव पेच से छीन लिया संसार। तुम ही बताओ अब कौन भला नहीं उठाएगा हथियार। इसलिए आज ये लड़ाई अरबपतियों से है, ये लड़ाई कब्जाधारियों से है जिन्होंने रांची में कब्जा किया, सीएनटी कानूनों को तौहीन किया। मुख्यमंत्री जो कहते हैं आदिवासी मुख्यमंत्री हैं, उनकी गाल पे तमाचा मार के सीएनटी को कब्जा किया, उनसे ही लड़ाई है। आज चूंकि यहाँ बहुत सारे सरकारी आदिवासी, गैर सरकारी आदिवासी, मुंडा, माझी, कुड़मी, घटवार, हरिजन, स्वर्ण सब आए हैं। मैं खासकर आदिवासी समुदाय, चूंकि मुख्यमंत्री कहते हैं हम आदिवासी का बेटा है। एक बात याद रखिएगा, यदि आपको बिरसा और हेमंत में एक चुनना पड़े, किसको चुनिएगा? सही बात, क्योंकि सबसे बड़ा जब सवाल खुलेगा, ये भले फंसता है तो बोलते हैं हम आदिवासी का बेटा है, लेकिन सबसे बड़ा अगर सवाल खुलेगा मुख्यमंत्री कटघरे में होंगे। क्योंकि सीएनटी का नियम क्या है कि एक आदिवासी का जमीन एक आदिवासी ही खरीदेगा, वो भी थाना क्षेत्र का, है ना। मुख्यमंत्री कहाँ के हैं? नेमरा, रामगढ़ के। रांची में जमीन, दुमका में जमीन, धनबाद में, बोकारो में। मुख्यमंत्री अब बताइए कैसे सीएनटी मजबूत होगा? झारखंड तभी बचेगा जब सीएनटी एसपीटी का कानून मजबूत होगा। जो खुद सीएनटी का उल्लंघन किया है, ये मुखिया हमारा मुख्यमंत्री, ये खुद सीएनटी का उल्लंघन किया है, ये क्या सीएनटी बचाएगा भाई? मेरे जितने भाई बंधु अगर आए हैं जो सीएनटी में आते हैं, मैं एक छोटा बच्चा अगर गलती कर रहा हूं तो टोकिएगा। सीएनटी यही है ना, आदिवासी के लिए, एसटी के लिए, एससी के लिए अलग है, ओबीसी के लिए अलग है। ओबीसी का शायद जिला क्षेत्र है, ओबीसी का जिला, एसटी एससी का थाना। तो मुख्यमंत्री तो पूरा राज्य में जमीन लिए हैं। सही बात है कि नहीं? तो कैसे होगा? अबुआ दिशम अबुआ राज पिंटू श्रीवास्तव से पूरा होगा? हाँ, सुप्रियो भट्टाचार्य पूरा करेंगे अबुआ दिशम अबुआ राज? बताइए। वही लीडर झारखंड में झारखंड को चेंज करने का औकात रखता है जो सर पे कफन बांध के घर से निकलेगा। यहां सबका देखबे कि पत्नी के नाम पे अलग माइंस, सलहज के नाम पे अलग माइंस, साली के नाम पे अलग माइंस। इन लोग झारखंड बदलेगा? इन लोग केवल अपना परिवार बदलेगा। और अंत में झारखंड के लोगों, ये आंदोलन जिंदा करने के लिए आया है, तुम्हें हिम्मत देने के लिए आया है। पीडीओ रहे, चाहे सीओ रहे, चाहे जिला के लेवल में एसडीओ, चाहे एसपी डीएसपी बैठे, अगर ईमानदार हैं तो आदर करते हैं, और बेईमान है तो आंख से आंख मिला के बोलिएगा जिस जमीन में आप बैठे हैं ये हमारे पूर्वजों की है। उनसे बोलिएगा जिस जमीन पे आप दलाली कर रहे हैं, क्योंकि सबसे ज्यादा सीओ लोग दलाली किया है झारखंड में। अरे याद रखिए सीओ साहब, झारखंड के आदमी का जमीन कभी हिया कभी हुआ तो कभी हिया चढ़ा देता है। खैर रघुवर तो छत्तीसगढ़ी था, वो तो परदेसिया था, उससे बर्बादी की उम्मीद कर सकते थे, वो बर्बाद किया। जीएम लैंड को सर्वा सरकारी लैंड बना दिया। जीएम लैंड सरकारी कभी नहीं होता है, सरकारी तो लैंड ही नहीं होता है, पहले आपको बता दें।
सरकारी लैंड कभी नहीं होता है मेरे साथियों, क्योंकि देश के प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू की कैबिनेट के लोग इस जमीन को नहीं बनाए हैं। ये जमीन हमारे बाप दादा हजारों साल पहले बनाए हैं। कहीं मुंडारी व्यवस्था, कहीं खुदकट्टी व्यवस्था, कहीं भुईहरी व्यवस्था, कहीं कोड़कर व्यवस्था, कहीं काढ़ा व्यवस्था। हमारे पूर्वजों ने जमीन बनाया है कोड़कर, जोतकर, काटकर बनाया है, पहाड़ साफ करके, जंगल साफ करके जमीन बनाया है। सीओ के बाप की नहीं है, इसको एहसास करा दीजिएगा। इसलिए आज याद रखिए, यहां जिंदा रहने कोई नहीं आया है। यदि हमें कोई मारेगा, यदि हमें कोई सताएगा, तो याद रखिएगा सबसे ज्यादा अमीर लोग को जान का डर रहता है। आप दिखेबे नहीं किए। एक छोटा उदाहरण देके समाप्त करेंगे आज के भाषण। हमारे एक रामगढ़ के साथी आए हैं, नाम नहीं लेंगे ना तो बेचारा को आप लोग हाईलाइट कर देंगे। सुनने में आया कोई बड़का नेता, इतना बड़ा, कोई इतना बड़ा नेता 5 लाख ना कितना लिया था रे? नहीं वो इशारा भी करेगा तब लोग बूझ जाएंगे। 5 लाख की 20 लगना है, नहीं 15 की 17 था। हाँ जितना है 10 लाख। और जमीन भी लिया था उसका, बोला सीसीएल में नौकरी लगा देंगे। बहुत हाथ पांव मारा, कुछ नहीं हुआ। वो क्या किया पता है कि नेता तो चुल पाइक गेला, नतिया के उठाए के पारास गाजा। क्या करेगा भाई? 10 लाख टका मामूली बात नहीं है। 4 एकड़ जमीन लिया है, इसीलिए डीसी रहे चाहे एसपी रहे, बेईमान है। किसके लिए पैसा कमाइए, ढूंढिए, हिसाब कीजिए। सीएमडी है चाहे जीएम है, रक्षा कवच देके उसका बच्चा पैदा नहीं हुआ, हमें कोई दया नहीं, कोई दया नहीं। मोसाद बनिए, मोसाद। इजराइल का एगो संगठन है मोसाद, उसका एक ही गो कहना है, तुम अगर इजराइल का एक आदमी मारोगे, हम 10 साल बाद बदला लेंगे। दुनिया के किसी कोना में रहेगा, वो 10 साल का बच्चा रहे चाहे 100 साल का बूढ़ा, हम बदला मार के लेंगे। इसलिए आज ये संदेश झारखंडी को होगा। आईएएस आईपीएस में भी डर दिखना चाहिए। काहे नहीं दिखेगा? इन लोग निर्मल शक्ति को मारा है, इन लोग सुनील महतो को मारा है। हम लोग मरने के लिए पैदा हुए हैं। राज हमारा, बिरसा मरा, शेख भिखारी की शहादत हुई, हम लोग मरने के लिए पैदा हुए हैं। टिके तुमराव मारा गया, क्या हम लोग मरने के लिए पैदा हुए हैं? इसलिए आज जो बोलता है कि हम बहुत बड़ा वीआईपी हैं, अरे मौत तुम्हारा भी उतने यही हिसाब है। इतना तो करना होगा, और नहीं तो आंख उठा गर्दन उठा के देखिए, सब जमीन सेठ लोग ले लिया है। एक बित्ता जमीन 20 साल बाद नहीं बचेगा। मेरा वीडियो यूट्यूब में, सोशल मीडिया में मिल जाएगा। हो सके 20 साल बाद हम ना रहे, लेकिन याद रखिए, अगर आज अब नहीं चेते, 20 साल बाद जो दशा, दुर्दशा एससीसी का, रांची का हुआ है, वो सीली मोरी टाटी सिलवे नामकुम और मांझी का भी होगा। ये रिंग रोड क्या है? क्या है रिंग रोड? जमीन लेने का एक चोरी करने का तरीका है। एक बात बताइए, इतना जो सड़क चौड़ा हुआ, कई गो किसान को फायदा मिला? सब अरबपति के लिए बनता है। हम बोलते हैं कि भारत किसानों का देश है। मैं अंतिम सवाल सिराजदार, क्योंकि लोग कहते हैं भारत गांधी का देश है, लोग कहते हैं भारत संवैधानिक देश है। मैं उनको चुनौती दूंगा कि गांधीवाद को अगर किसी ने मारा है तो संविधान में बैठे लोगों ने मारा। क्योंकि गांधी का एक कथन था अंग्रेजी में, रिसोर्सेस आर मेड फॉर आवर नीड, नॉट फॉर आवर क्रीड। ये गांधी का कथन था। रिसोर्सेस यानी संसाधन, कि रिसोर्सेस आर मेड फॉर आवर नीड, यानी हमारी जरूरत के लिए बना है, नॉट फॉर आवर ग्रीड, लालच के लिए नहीं बना है। पूजा सिंघल ने हत्या किया गांधी का, छवि रंजन ने हत्या किया गांधी का, डीसी ने हत्या किया गांधी का, और तमाम नेता मंत्री ने हत्या किया है गांधी का, क्योंकि ये गांधी का कथन था, संसाधनों का जरूरत
हमारी नीड के लिए है, ग्रीड के लिए नहीं। अब बताइए, गांधी की हत्या का इस देश में क्या कानून है? अरे गोडसे ने तो उनके शरीर को मारा था, सजा मिल गया। ये आईएएस आईपीएस नेता गांधी के विचारों को मार रहे हैं, इनको सजा कब मिलेगा? इनको सजा कब मिलेगा? गोडसे ने गांधी के शरीर को मारा था, सजा मिल गया। ये आईएएस आईपीएस सेक्रेटरी, ये मिनिस्टर्स, ये प्राइम मिनिस्टर, ये चीफ मिनिस्टर, ये रोज गांधी के विचारों का कत्ल कर रहे हैं, इन्हें कब सजा मिलेगी? क्या हम गलत बोले? मैंने जो ये उदाहरण दिया ये गांधी का ही है ना? गूगल है, चेक कीजिए। रिसर्चेस आर मेड फॉर आवर नीड, नॉट फॉर आवर ग्रीड। यदि ग्रीड के लिए नहीं है तो पूजा सिंघल बताए 25 करोड़ किसके लिए? छवि रंजन बजा बताए साली के लिए कि सेकेंड वाइफ के लिए? इनको कब सजा मिलेगा? जेल में भरने से सजा होता है? वहां तो बढ़िया बढ़िया खाना मिलता है। इसलिए आज वचन देते हैं, अगर हम लोग दिल्ली तक पहुंचे तो सब सर्वेंट के दुहड़ के रख देवे। दुहड़ के बुझा ना, हाँ दुहड़ के अपना चाम दाम जाने तोरे यार ये जे पठरूट हमने ना ये कर दुहरत रहिए। हाँ तो दुहड़ के रख देवे, दो को सांसद बनाओ। फिर देखा ये के आए के मिला थे, कौन वीडियो, कौन सीओ और कौन इंस्पेक्टर कितना फुटानी करता है ना गरीब से। देखे भाई दुहड़ के रख देवे, दो को बनाओ, दो को बनाओ, दुहड़ के रख देवे। एक भी जितना बेईमान रहेगा किसी को नहीं छोड़ा जाएगा। और जो लोग सोचता है अंतिम बार बोलेंगे, क्या सोचते कानून माने केस उसमें फंसा देंगे, गलत सोचते हैं। संसद में अगर हम लोग जाएंगे तो सीधा रास्ता से बात करेंगे। बेकार का जेल वाला ख्वाब मत दिखाइए, जुमरा का पहाड़ खाली है। इसलिए फालतू मत सोचेगा। जितना लोग अगर सोचा है कि लड़का को रोका जा सकता है, पागल है। शेर जितना जख्मी होगा उतना खतरनाक होगा। ये फरार मत रहिए कि हम नेता बनने आए हैं, केस से बचेंगे, एमपी एमएलए बनेंगे। पागल है, केस कीजिएगा तो आपको एक को केस नोच लेंगे 24 में। पागल है, पगला गए, बोरा गए हैं क्या कि केस कर देंगे तो रुक जाएंगे? पागल है। सर्वा जितना केस होता है उतना मजबूत होते हैं। केस हम लोग का टॉनिक है, केस हम लोग का टॉनिक है। ये नौजवान ये इश्क करने नहीं, इनकलाब करने आए हैं। लाल रंग सबको पसंद आता है सिराज भाई, आपको आया है कि नहीं अभी तक पता नहीं। लाल रंग सबको पसंद आता है, खासकर नौजवानों को। अगर वो इश्क करने लगे तो मासूका की चूड़ी का रंग लाल दिखता है, और ये इनकलाब करे तो बदन के लहू का रंग लाल दिखता है। हमें लाल रंग से इश्क है, यानी प्रेमिका की लाल चूड़ी से नहीं, इस बदन में जो लहू लाल है उससे इश्क है। तो जब मेरा लहू लाल है तो सामने वाला का भी लाल ही है। तो ठीक है नौजवानों, कि सवाल बनकर फिर उठूंगा, जो बन पड़े सो जवाब रखना। मेरा खून बेकार न जाए, मेरे खून का हिसाब रखना। आदरी हो गया कि झारखंड की गलियों से एक आवाज आया है, कि झारखंड की गलियों से एक आवाज आया है। उठो नौजवानों, फिर से इनकलाब आया। कि उठो नौजवानों, फिर से इनकलाब आया। ये इनकलाब जो निकला है आज सीनों से, ये इनकलाब जो निकला है हक के सीनों से, ये जुल्म के पर्दों को फाड़ डालेंगे, ये जुल्म के पर्दों को फाड़ डालेंगे, जुल्मी सरकार को उखाड़ डालेंगे।
तुम लाख चला लो गोलियां, ये कम नहीं होंगे। गर्दन कटेंगे लेकिन कम नहीं होंगे। झारखंड की गलियों से एक आवाज आया है, उठो नौजवानों, फिर से इनकलाब आया है, इनकलाब आया है, इनकलाब आया है। आप साथ दीजिए, आप शासन को बदलिए, प्रशासन को बदलने का जिम्मा हम पे छोड़ दीजिए। अभी चर्चा होता है रांची की गलियों में, किसान सुनते हैं ये लड़का कुछ भी नहीं है, सो बोलता है ए वीडियो, ए डीसी, ए सीओ। इन लोग बन जाएगा तो क्या करेगा सर? तो हम एक ही लाइन बोलेंगे, जो ईमानदार है उनका हम लोग नमन करते हैं, वंदन करते हैं, लेकिन जो गद्दार है, जो राक्षस है, जो बेईमान है, उसको उसी की भाषा में उत्तर देंगे। तो आज आप आए, इसके लिए सभी का धन्यवाद। आज राजधानी ने, क्योंकि राजधानी बहुत पीड़ित हुआ है, सीएनटी होने के बाद भी जमीनें छीनी गई है, तो पीड़ित राजधानी के लोगों को यही संदेश कि ये समय उलगुलान का है, ये समय परिवर्तन का है, ये समय माटी के नव निर्माण का है।